हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल फैक्ट्स एंड मिनी हिंदी। और मैं फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आजकल तो बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस का कहर बरसा हुआ है और हर कोई डरा हुआ है कि ये हमें ना हो जाए। तो इसके लिए सेफ़ रहें, घर पर रहें और कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। बाहर से आएँ तो अपने सीधे वॉशरूम में जाएं, कपड़े निकालें, नहाएं और सारे जो खिड़की दरवाजे के हैंडल जो आपने छुए उन्हें स्टेरिलाइज़ करें। तो ये आप सेफ़ रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बाहर जाने से बचें। तो चलिए आज की वीडियो हम बात करते हैं कि यदि आपको खांसी हो रही है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर बैठ जाता है, कहीं इन्फेक्शन तो नहीं हुआ है मैं भी। तो आज हम कुछ होम रेमेडी लेकर आए हैं। और सबसे पहली बात तो ये है कि आप जितना ज़्यादा अपनी केयर करेंगे उतने ही आप इन्फेक्शन से सेफ़ रहेंगे। अपने लिए नहीं तो अपने परिवार के लिए इन चीज़ों का ध्यान रखें। कोरोना वायरस के सिम्टम्स के बारे में आपको पता ही होंगे कि इसमें जो आपका कफ होता है वो बनने लगता है और आपको सांस लेने में तकलीफ़ होती है। और कई बार ये सिम्टम नहीं आते हैं, केवल खाने में स्वाद नहीं आता है, तो भी कोरोना का टेस्ट आप करा सकते हैं। उनकी हेल्पलाइन नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। कभी कभी खांसी की समस्या मानसूनी होती है या नॉर्मली हम सभी को कभी ना कभी खांसी होती है। अब खांसी दो तरह की हो सकती है, एक कफ वाली होती है, एक बिना कफ वाली होती है। तो हम नॉर्मली घरेलू उपाय बता रहे हैं जो कोरोना के लिए नहीं, मगर ये आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएंगे। यदि आपकी इम्यूनिटी अच्छी है तो आप कोरोना के संक्रमण से बच सकते हैं। यदि आपको ऐसे सिम्टम आए तो आप कोरोना के लिए टेस्ट ज़रूर से कराएं, क्योंकि इसके सिम्टम आने में आपको 14 दिन तक लग सकते हैं। खांसी बहुत ही कॉमन समस्या है, पर इसकी सही जानकारी नहीं होने पर कई बार हम गलत इलाज कर लेते हैं, गलत घरेलू उपाय अपना लेते हैं। तो कौन सी खांसी के लिए कौन से उपाय हैं, यही आज की वीडियो है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं मौसमी खांसी की। यह खांसी बहुत ही आम होती है, जैसे कि अभी मौसम चेंज हो रहा है, सर्दी से गर्मी आ रही है या बारिश से आती है, या जब भी मौसम चेंज होता है तो इस तरह की खांसी बच्चों और बुज़ुर्गों में ज़्यादा देखने को मिलती है और कुछ टाइम तक रहती है और फिर ये ख़त्म हो जाती है। तो यदि आपको इस तरह की खांसी होती है तो इसे हम मौसमी खांसी की कहते हैं। और इसमें ज़रूरी है कि आप कुछ गर्म पदार्थों का सेवन करें। ये अभी सभी के लिए बोला गया है, कुछ मीडिया और कुछ डॉक्टर भी बोल रहे हैं यदि आप गर्म पदार्थों का सेवन करते हैं, जैसे चाय, कॉफ़ी, गर्म पानी पीना या हॉट सूप पीना, तो ये आपके गले में कफ को बढ़ने नहीं देता है। यदि ये होता है तो वो चिपकने नहीं देता और हमारे इंटेस्टाइन में जाकर वो डिज़ोल्व हो जाता है और हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है। तो इससे आपको सांस लेने की तकलीफ़ कम होती है। साथ ही साथ आपको खाने पीने में लापरवाही के कारण जो परेशानियाँ होती हैं उन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले समझ लीजिए, खांसी दो तरह की होती है। एक होती है सूखी खांसी और एक होती है कफ वाली खांसी। यदि आप सूखी खांसी में कफ वाली खांसी का इलाज करेंगे तो आपको परेशानियां बढ़ सकती हैं। तो फ्रेंड्स, आप कई तरह की होम रेमेडी भी ट्राई करते होंगे, जैसे हल्दी वाला दूध है, मुलेठी है, या फिर कोई और घरेलू नुस्खा। पर सही इलाज ही सही प्रॉब्लम का सही इलाज हो तो उसको फ़ायदा करता है, नहीं तो वो नुकसान भी कर सकता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हल्दी वाले दूध की। तो जो हल्दी वाला दूध होता है वो जिन लोगों को खांसी में कफ निकल रहा है तो ऐसे लोगों को नहीं पीना चाहिए, क्योंकि दूध होता है वो कफ को बढ़ाने का काम करता है। तो हल्दी वाला दूध जिन लोगों को कफ आता है वो गीली खांसी जिसे हम कहते हैं उनको नहीं यूज़ करना है। दूसरी चीज़ होती है मुलेठी। तो मुलेठी गीली खांसी वालों के लिए होती है और इसमें काली मिर्च का चूर्ण और शहद मिलाकर इसका पेस्ट बनाकर उसको चाटना होता है। चम्मच से धीरे धीरे चाटते हुए खाएंगे। सूखी खांसी में मुलेठी नहीं लेनी है, क्योंकि सूखी खांसी में अगर आप मुलेठी का सेवन करते हैं तो ये आपको फ़ायदा नहीं करती है, बल्कि नुकसान कर सकती है। ये आपके ठसका लेने की समस्या को बढ़ा सकती है। अब सूखी खांसी है तो आपको क्या करना है, इस पर बात कर लेते हैं। तो सूखी खांसी वालों को हल्दी वाला दूध यूज़ करना चाहिए। यह आपको फ़ायदा देता है और एंटीबायोटिक और प्रॉपर्टी से भरा होता है और थोड़ी इसकी तासीर गर्म होती है, तो ये आपकी खांसी को जल्दी से जल्दी ठीक करने में मदद करता है। सर्दी खांसी होने पर आपकी वीकनेस और मसल्स पेन से भी राहत देता है। बदलते मौसम में अगर बच्चों को खांसी हो रही है तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि ये बदलते मौसम में लापरवाही करेंगे तो वो निमोनिया में भी बदल सकता है। तो बिल्कुल भी देर ना करें और जल्द से जल्द डॉक्टर को आप दिखाएं।
इसके अलावा आपको जो चीज़ों का ध्यान रखता है वो ठंडी चीज़ों का सेवन नहीं करना है, चिकन और डीप फ्राइड चीज़ों को नहीं खाना है, गुनगुना पानी पीना है, जितना संभव हो सके रात को दही ना खाएं, बासी भोजन से परहेज करें। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब